खांसी रुक नहीं रही है। ये आयुर्वेदिक नुस्खा जो हम बता रहे हैं आपको तुरंत राहत देगा। सूखी या बलगम वाली खांसी हो या आपका गला खराब हो, आपको मैं एक घरेलू नुस्खा बता रहा हूँ, उसका उपयोग करें। 2-3 तुलसी के पत्ते लें और उनका रस निकाल लें। 1 चम्मच शहद मिला करके दिन में 2 से 3 बार इसका उपयोग करिए। देखिएगा कि आपका गला साफ होगा, खांसी कम होगी और इम्यूनिटी बहुत ज्यादा ही मजबूत हो जाएगी आपकी। आपको ध्यान में क्या रखना है कि 1 साल के छोटे बच्चों को शहद बिल्कुल हमको नहीं देना है। जो बच्चे 1 साल से छोटे हैं उनको शहद नहीं देना। आपको खांसी कितने दिन से है, कमेंट करके बता दीजिए।